मैं इसको ऑटो मोड में डालता हूँ। देखिए 1 किलोहर्ट्ज़ की साइन वेव फ्रिक्वेंसी हम इस एम्पलीफायर पे ये रीडिंग आना चालू हो गई दोस्तों। वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से गुरु ऑडियो प्रोडक्शन चैनल में। दोस्तों, जैसा कि इससे पहले वाले वीडियो में हम देख चुके हैं इस एम्पलीफायर की फुल डिटेल, तो दोस्तों आज के वीडियो में हम इस एम्पलीफायर का साउंड टेस्ट करेंगे। साउंड टेस्ट के लिए दोस्तों हमें आवश्यकता पड़ेगी 12 इंची के दो 135 mm में 1.5 इंची वॉइस कॉइल के 2 स्पीकर बॉक्सों की, दोस्तों एक 24 वोल्ट SMPS की दोस्तों। और इस एम्पलीफायर का मेजरमेंट करने के लिए दोस्तों हमने सेटअप में एक DSO लगाया हुआ है, एक फंक्शन जनरेटर का उपयोग किया है दोस्तों, एवं एक डिजिटल मल्टीमीटर का उपयोग किया है दोस्तों। जुड़े रहिए गुरु ऑडियो प्रोडक्शन चैनल से और आगे बढ़ते हुए दोस्तों आइए इस एम्पलीफायर का मेजरमेंट करें और एक बेहतरीन साउंड टेस्ट करें दोस्तों। आइए चलें दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये एम्पलीफायर को ओपन करके हमने ये सारा सेटअप लगा लिया है दोस्तों। ये DSO, ये दोस्तों फंक्शन जनरेटर ऑन किया, 1 किलोहर्ट्ज़ की साइन वेव फ्रिक्वेंसी हमने सेट कर ली है दोस्तों। ये दोस्तों ये एक वाट मीटर है जिसके हम इस एम्पलीफायर के वाट कैलकुलेट करेंगे दोस्तों कि यह एम्पलीफायर 8 ओम्स और 4 ओम्स पर कितना वाट निकाल के देगा। ये दोस्तों 8 ओम्स की 300 वाट की 2 लोड रेजिस्टेंस हैं दोस्तों, जो कि हमने इस एम्पलीफायर में कनेक्ट कर दिए हैं। इससे पहले का वीडियो जिन मित्रों ने नहीं देखा है, ऊपर आई बटन में उस वीडियो का लिंक लगा हुआ है दोस्तों, जाकर देख सकते हैं। उस वीडियो में इस एम्पलीफायर के सभी PCB और सर्किट की डिटेल दी हुई है दोस्तों, जाकर उस वीडियो को ज़रूर देखें दोस्तों। ये एम्पलीफायर दोस्तों ऑन हो चुका है हमारा। ये DSO की प्रॉब है दोस्तों, जो कि स्पीकर आउटपुट पे हमने ग्राउंड और स्पीकर आउटपुट पे हमने कनेक्ट कर दी है दोस्तों। आप देख रहे होंगे ये दोस्तों एक डिजिटल मल्टीमीटर है, जिससे दोस्तों हम यह पता करेंगे कि यह एम्पलीफायर कितनी पावर सप्लाई पर चल रहा है दोस्तों। यह क्लास D एम्पलीफायर का सर्किट 40 वोल्ट से लेके 55 वोल्ट तक ऑपरेट हमने किया है दोस्तों। यह देखिए, यह एम्पलीफायर प्लस माइनस 40 या 41 वोल्ट के लगभग पे चल रहा है दोस्तों। यह 24 वोल्ट का SMPS है दोस्तों। देखिए इनपुट में इसको एम्पलीफायर को 24.2 वोल्ट मिल रहे हैं और यह कन्वर्टर एम्पलीफायर का 24 वोल्ट को कन्वर्ट करके हम अपनी आवश्यकता के अनुसार 40 वोल्ट से 55 वोल्ट तक इस कन्वर्टर से हम आउटपुट ले सकते हैं दोस्तों। इस कन्वर्टर की फ्रिक्वेंसी को भी एक बार चेक कर ली जाए कि यह कितनी फ्रिक्वेंसी पर रन कर रहा है कन्वर्टर। देखिए दोस्तों, मैं इसको ऑटो मोड में डालता हूँ। देखिए दोस्तों, यह इसकी वेव शेप है दोस्तों, और आप देख रहे होंगे दोस्तों यह तकरीबन 25 किलोहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी पे
रन कर रहा है दोस्तों, जो कि दोस्तों पुश पुल में इसकी फ्रिक्वेंसी रहती है तो 50 किलोहर्ट्ज़ इसकी टोटल फ्रिक्वेंसी रहेगी दोस्तों। अब इस एम्पलीफायर की फ्रिक्वेंसी को भी टेस्ट कर लिया जाए दोस्तों। डीएसओ को ऑटो मोड में डालते हैं। देखिए दोस्तों, यह इसकी वेव शेप बन गई है। आप देख रहे होंगे दोस्तों कितनी क्लियर वेव शेप है, और यह 101 किलोहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी पर रन कर रहा है दोस्तों एम्पलीफायर हमारा। एम्पलीफायर भी दोस्तों पुश पुल कॉन्फ़िगरेशन में इसके ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, तो 200 किलोहर्ट्ज़ की टोटल फ्रिक्वेंसी इस एम्पलीफायर की रहेगी। आइए दोस्तों, अब इस एम्पलीफायर की वाट मेजरमेंट करी जाए दोस्तों। हमने ये सारे इक्विपमेंट दोस्तों लगा लिए हैं। डीएसओ को स्पीकर आउटपुट पर लगा दिया है दोस्तों। एम्पलीफायर को ऑन करके दोस्तों 1 किलोहर्ट्ज़ की साइन वेव फ्रिक्वेंसी हम इस एम्पलीफायर को देते हैं और देखते हैं कि इस वाट मीटर में क्या रीडिंग आती है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये मैं वॉल्यूम को अप कर रहा हूँ और ये डीएसओ में साइन वेव फ्रिक्वेंसी, ये देखिए दोस्तों वाट मीटर पे ये रीडिंग आना चालू हो गई दोस्तों। ये दोस्तों अभी मैं 8 ओम्स के लोड पर चेक कर रहा हूँ, इसे वॉल्यूम अप करते जा रहा हूँ धीरे धीरे दोस्तों। तो ये 80, 85, 87 दोस्तों धीरे धीरे वॉल्यूम को अप कर रहा हूँ मैं। ये दोस्तों देखिए 111 वाट 8 ओम्स के लोड पर दोस्तों। अभी ये 4 ओम्स के लोड पर मैंने स्विच को किया है। देखिए दोस्तों 150 वाट सॉरी दोस्तों 150 वाट तक की आउटपुट हमें यह 4 ओम्स के लोड पर एम्पलीफायर दे रहा है दोस्तों 1 किलोहर्ट्ज़ की साइन वेव फ्रिक्वेंसी पे। देखिए दोस्तों, तो इसका मतलब है दोस्तों अगर इस एम्पलीफायर को 2 ओम्स पर चलाया जाए या 2 ओम्स का लोड दिया जाए तो दोस्तों यह 200 वाट की आउटपुट आराम से दे देगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एवं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। आने वाले वीडियो में हम दोस्तों इस क्लास डी एम्पलीफायर की पीसीबी का स्कीमेटिक का वीडियो लेकर आएंगे दोस्तों। उसमें हम समझेंगे कि उसमें आईसी एवं अदर कंपोनेंट्स कैसे काम करते हैं। तो दोस्तों आने वाला वीडियो ज़रूर देखें और वीडियो को पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों एक और नए वीडियो में। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, अपना ख्याल रखिए दोस्तों। गुड बाय दोस्तों, जय हिंद।